بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی کے جنرل نالج بہت ہی امپورٹنٹ ایک پوشن ہے، تمام ون پیپر ٹیسٹ ہوں، ایگزیمس ہوں، ایم او ڈی کو آپ لے لیں، یا سی ایس ایس کا جو ابھی ہو رہا ہے ایم پی ٹی، اس کے حوالے سے، یا ایون سی ایس ایس کے اندر جو 20 کوشچنس ہوتے ہیں کرنٹ افیئرس کے، پاکستان افیئرس کے، جیوگرافی، یورپ اینڈ امریکن ہسٹری، تو اس حوالے سے ہمارا یہ آج کا لیکچر بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ ٹھیک ہے، 20 پیرالل لائن، ہم جب بات کرتے ہیں نا پیرالل لائن کی، 20, 22, 24, 38, 49 یاد کیجئے گا، یہ ہیں دی لائنز آف لیٹیٹیوڈ ناٹ لانجیٹیوڈ، یعنی کہ یہ تمام تر باؤنڈریز ہیں ہاریزنٹل، ایسٹ ٹو ویسٹ، ناٹ نارتھ ٹو ساؤتھ، اور یہ ڈگریز ہیں ایکچولی لیٹیٹیوڈ کے۔ ایکویٹر جو بناتا ہے گریٹ سرکل، ڈگری زیرو ہے ایکویٹر، 90 ڈگری نارتھ میں، 90 ساؤتھ میں، تو جس ڈگری پر یہ باؤنڈریز آ جائیں گے تو وہاں اس کا نام لیا جائے گا۔ اب یہ ہے 20th پیرالل لائن بٹوین لیبیا اینڈ سوڈان، لیبیا کنٹری ہے، سوڈان دونوں جو ہیں نارتھ افریقن کنٹریز ہیں، دونوں مسلم کنٹریز ہیں یہ، اور ان کا ایک بالکل پتلا سا حصہ ہے نیرو جو کہ ہاریزنٹل ہے، اس کو ہم کہتے ہیں 20th پیرالل لائن، اور یہ ہے 20 ڈگری آف لیٹیٹیوڈ نارتھ۔ ایکچولی ہمارے کتابوں کے اندر آج بھی لکھا ہے 17th پیرالل لائن بٹوین ساؤتھ نارتھ ویتنام، انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر لوگ کیا کرتے ہیں، کچھ نوٹس، کتابیں، ان کو کہتے ہیں کاپی پیسٹ، پھر وہ کتاب کا رائٹر بن جاتے ہیں، وہ بالکل بھی ریسرچ نہیں کرتے، اسٹڈی نہیں کرتے ہیں۔ ارے یار، ویتنام ساؤتھ اور نارتھ 1975 اور 76 میں مل کر ایک بن گیا ویتنام، تقریباً آج سے 50 سال پہلے کی بات ہے، اور ابھی بھی ہمارے کتاب میں لکھا ہے وہاں پر 17th پیرالل لائن بٹوین ساؤتھ نارتھ ویتنام۔ ابھی اس کو چھوڑ دیں یار، کتنا بیڑا غرق کریں گے آپ نوجوانوں کا، شاگردوں کا، رٹا لگا لگا کہ ہمارا ستیہ ناس ہو گیا۔ یہاں سے آگے چلتے ہیں 22nd پیرالل لائن، اور یہ جتنی بھی آپ پڑھتے ہیں پیرالل لائنز کو، دیز آل آر دا لائنز آف لیٹیٹیوڈ نارتھ، کہاں ہیں؟ ایکویٹر سے بالکل یہ نارتھ میں ہے، یہ 20 سے تھوڑا سا نارتھ میں ہے، وہاں 22nd پیرالل لائن دیر از بٹوین سوڈان اینڈ ایجپٹ۔ سوڈان بالکل جو ہیں، جو ایجپٹ ہے وہ بالکل نارتھ میں سوڈان سے ہے، لیبیا نارتھ ویسٹ میں لوکیٹڈ ہے، اور یہ ہے 22nd ڈگری آف لیٹیٹیوڈ نارتھ۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا 24 بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا، لیکن یہ وہ پارٹ ہے ریڈ کلف لائن کا جو کہ بٹوین سندھ اینڈ گجرات، پاکستان کا پروونس سندھ اور انڈیا کا اسٹیٹ گجرات، جو وہاں پر ایک پورشن ہے اس کو ہم کہتے ہیں 24 پیرالل لائن۔ اس کے علاوہ 38 وہ ہے بٹوین ساؤتھ اینڈ نارتھ کوریا، 49 ایک چھوٹا سا حصہ ہے، یعنی کہ جو بارڈر ہے بٹوین کینیڈا اینڈ یو ایس اے، اس کا کوئی 20%، کتنا؟ کوئی 20%، اس کو ہم کہتے ہیں 49 پیرالل لائن۔ ٹھیک ہے نا، اور یہ سارے ڈگریز ہیں، دیز آل آر دا ڈگریز آف لیٹیٹیوڈ نارتھ فرام ایکویٹر۔ ڈبلیو ایچ او ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ایمبلم ہیز دی پکچر آف اے سنیک، جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے جس کا جو ایمبلم نشان ہے، تو وہاں پر جو ہے آپ کو ملے گا وہاں پر سانپ، سنیک ملے گا وہاں پر۔ EU, European Union, EU, flag, جو جھنڈا ہے، جو flag EU کا،
उसमें दो पार्ट्स हैं, एक बिल्लू उसका बैकग्राउंड है, इट इज डार्क नेवी बिल्लू बैकग्राउंड विथ 12 येलो स्टार्स। वहां पर 12 क्या हैं? येलो स्टार्स हैं। अब ईयू में आजकल 27 कंट्रीज हैं, 27 ईयू के मेंबर्स हैं। अब कुछ लोग क्या कहेंगे आपको कि जो 12 जो येलो 12 स्टार्स हैं, दे रिप्रेजेंट द फाउंडिंग फादर्स ऑफ ईयू। ऐसी कोई बात नहीं है। जब ईयू बना, अगर आप तारीख में जाएंगे यूरोप के अंदर 1957 में 58 में, तो वहां पर 6 कंट्रीज थे जिन्होंने बनाया ईयू को। अगर देखा जाए शुरुआत वहां से हुआ ईयू का, यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी शुरू हुआ, जहां पर बेल्जियम, नेदरलैंड्स, लग्जमबर्ग और वेस्ट जर्मनी, इटली एंड फ्रांस, ये 6 कंट्रीज थे। तो इन 12 जो 12 येलो स्टार्स हैं, इनका कोई कनेक्शन नहीं है विद मेंबर्स ऑफ यूरोपियन यूनियन। एक्चुअली यूरोपियन कंट्रीज के अंदर और दुनिया में बहुत सारे कंट्रीज वो मानते हैं जो 12 नंबर है, 12 दैट रिप्रेजेंट्स परफेक्ट, मुकम्मल यूनिटी, कोऑपरेशन, फ्रेंडशिप, तावन का ये जो है ये निशान है 12 यहां पर। इसलिए यहां पर 12 येलो स्टार्स दिए गए हैं ईयू के फ्लैग के ऊपर। अच्छा, यूएस फ्लैग जो अमेरिकन फ्लैग है, झंडा है, उसके दो पार्ट्स हैं। एक वहां मिलेंगे आपको रेड व्हाइट 13 रेड एंड व्हाइट स्ट्राइप्स मिलेंगे आपको, 13। कितने? 13। इसमें 13 क्या है? स्ट्राइप्स हैं रेड और व्हाइट के। और याद कीजिएगा, रेड जो है वो 7 है और व्हाइट वो 6 है, ये हैं 13 स्ट्राइप्स। उसके बाद जहां पर इसको मास्ट लगता है, तो वहां एक ब्लू पोर्शन है जहां पर व्हाइट मिलेंगे आपको 50 स्टार्स। अब एक्चुअली इनका मतलब क्या है 50 का और 13 का? जब अमेरिका बना था, एक्चुअली द यूएस गॉट फ्रीडम फ्रॉम ब्रिटिश ऑन 4th July 1776। कब की बात है ये July 1776 की बात है, 4th July। तो उस वक्त थे वहां पर 13 स्टेट्स। जब अमेरिका बना, अलग हुआ था, तो वहां पर थे 13 स्टेट्स जो मिलकर वहां से बना अमेरिका, यूएसए। उसके बाद उन स्टेट्स का नंबर होता गया, बढ़ता गया। और 1959 में जो आए अलास्का और हवाई को शामिल किया गया, तो वो 50 हो गए हैं। तो 13 रेड और व्हाइट स्ट्राइप्स, दे रिप्रेजेंट द फाउंडिंग फादर्स ऑफ 13 अमेरिकन स्टेट्स। और जो वहां पर 50 स्टार्स हैं, और ये शो कर रहे हैं, दे रिप्रेजेंट द 50 करंट अमेरिकन स्टेट्स। जो आजकल वहां पे 50 स्टेट्स हैं, ये उनको शो कर रहे हैं। ओलंपिक फ्लैग, ओलंपिक का जो फ्लैग है, इसका है एक तो व्हाइट बैकग्राउंड, क्या? व्हाइट बैकग्राउंड, और इसमें इंटरलॉकिंग 5 रिंग्स लगे हुए हैं, इंटरलॉकिंग 5 रिंग्स लगे हुए हैं। उनका क्या कलर है? ब्लू, ब्लैक, रेड, ये तीनों ऊपर हैं, नीचे 2 येलो और ग्रीन। ये जो कलर्स 5 दिए गए, ब्लू, ब्लैक, रेड, येलो, ग्रीन, ये इसलिए दिए गए हैं 5 के, दुनिया में जितने भी फ्लैग हैं, ऑल द फ्लैग्स इन द वर्ल्ड, ये 5 करते हैं उनको रिप्रेजेंट। जो भी दुनिया में कंट्री है जिसका फ्लैग है, उसका कलर यहां से कोई ना कोई कलर लाजमी होगा। पाकिस्तान को ले लें, हमारे पास ग्रीन है, कहां? यहां पर ग्रीन, यहां पर ग्रीन भी है इसके अंदर, ठीक है। तो हर जगह पर या ब्लू या येलो, रेड, ब्लैक, यहां पर जो है कहीं ना कहीं पर इन 5 से कोई ना कोई एक कलर लाजमी होगा किसी भी कंट्री के फ्लैग के अंदर, इसलिए ये 5 कलर्स यहां पर बनाए गए हैं। अच्छा, फिर ये रिंग्स 5 क्यों हैं? क्योंकि ये जो 5 रिंग्स हैं, दे रिप्रेजेंट कॉन्टिनेंट्स। अब आप कहेंगे रिंग्स तो 5 हैं और दुनिया में कितने हैं कॉन्टिनेंट्स? वो तो 7 हैं,
लिसन नाउ, जो एंटार्क्टिका है वहां पे लोग नहीं रहते हैं, उसको आप बाहर निकाले, छह हो गए। और यहां पर अमेरिकाज जो नॉर्थ और साउथ अमेरिका है उसको एक किया गया। तो इमेजिन करें, एक एशिया, दूसरा अफ्रीका, यूरोप और अमेरिकाज, नॉर्थ और साउथ दोनों चार, और एक ओशनिया, ये पांच हो गए। देखो यहां पर पांच इंटरलॉकिंग रिंग्स बनाए गए हैं इसके अंदर। यहां से आगे चलते हैं, 75 रुपी नोट जो पाकिस्तान ने अब बनाया था 22 में, 75 रुपी नोट बनाया था, जो पाकिस्तान का 75th इंडिपेंडेंस डे, उसको इसके हवाले से। तो इसमें किसके पिक्चर्स लगे हुए हैं फ्रंट में और बैक साइड पर 75 रुपी नोट के अंदर? मोहम्मद अली जिना, द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, कायदे आजम मोहम्मद अली जिना, अल्लामा इकबाल जिसने अलाहाबाद एड्रेस में आइडिया दिया था फॉर अ सेपरेट होमलैंड फॉर द इंडियन मुस्लिम्स, और फातिमा जिना सिस्टर ऑफ कायदे आजम, और सर सैयद अहमद खान द फाउंडर ऑफ द टू नेशन थ्योरी। तो कायदे आजम, अल्लामा इकबाल, फातिमा जिना और सर सैयद अहमद खान, ये चार पिक्चर्स हैं बिल्कुल फ्रंट पेज में सामने। बैक साइड पे दो चीजें वहां पर हैं, एक मार्कोर है वहां पर, और आपको पता होना चाहिए कि मार्कोर किसका निशानी है ये। दूसरा डेडोर, एक मार्कोर है, एक मार्कोर वहां पर, और कुछ मेरे ख्याल में कोई काफी ज्यादा पांच छह सात होंगे दरख्त एंट्रीज हैं डेडोर के वहां पर, ठीक है। और मरखोर है पाकिस्तान का नेशनल एनिमल, और डेडोर नेशनल ट्री कहलाता है पाकिस्तान का। आगे चलते हैं यहां से, रिपब्लिकन पार्टी, ये अमेरिका के दो पार्टीज हैं, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक, और जो आज भी जो बाइडन है ही इज फ्रॉम डेमोक्रेटिक पार्टी। रिपब्लिकन पार्टी का निशान है एलिफेंट, याद कीजिएगा। ये इनके हमारे पास यहां पर तरीके इंसाफ का निशान है बल्ला बैट, उस पार्टी का है तीर, फिर शेर पीएमएल नून का इस तरह का ना। तो ट्रंप वाज फ्रॉम रिपब्लिकन पार्टी, रिपब्लिकन पार्टी एलिफेंट यूज करता है जब इलेक्शन लड़ते हैं तो उनका एक सिंबल, उनका निशान, और जो डेमोक्रेटिक पार्टी है उनका एक डॉन्की यानी कि गधा या डॉन्की। यार मैं हैरान हूं पाकिस्तान के अंदर ना अजीब गरीब लोग हैं हमारे पास ना, अगर कोई कंपेयर करते हैं, मजाक किसी का उड़ाते हैं, यार ये तो गधा है बिल्कुल, इनके निकम्मा है। और एक डॉन्की बेचारा गधा, उसको मजदूर गरीब लेबर कितना उसको यूज करते हैं सारा दिन जो है सुबह से लेकर शाम तक। अब एक्चुअली वी मस्ट अप्रिशिएट डॉन्की, लेकिन उसको नेगेटिवली हम उसका नाम लेते हैं पाकिस्तान के अंदर। और शेर, शेर एक जालिम, एक जानवर है जिसे कोई फायदा हमें नहीं हो रहा, तो प्राउली कहते हैं यार तो शेर है। और मेरे ख्याल में जो गधा है, जो डॉन्की है, बिल्कुल एक हम्बल एनिमल है दुनिया के अंदर, सबसे हम्बल और इनोसेंट जो जानवर है वह है डॉन्की, बिल्कुल इनोसेंट, बिल्कुल हम्बल। सारा दिन उसको आप यूज कर लेते हैं सामान, गधा गाड़ी में उसको यूज करने के लिए भी, फिर भी उसको हम नेगेटिवली यूज करते हैं। ये पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। अगर कोई इलेक्शन पार्टी यहां पे लड़े ना तो उसको कहेंगे यार गधा निशान रखें, अरे नहीं नहीं गधा कैसे रखेंगे, यानी कि उसके लिए एक डिसग्रेस इंसल्ट हो जाएगा वहां पर। लेकिन देखें ये है डेवलप्ड कंट्री दुनिया के अंदर, अमरीका के अंदर, तो डॉन्की उनका क्या है, उनका वहां पर जो है डेमोक्रेटिक पार्टी का सिंबल है वहां पर। तो ये नेशंस जो है वो आगे बढ़ते हैं जब वो मेहनत, जो मेरिट है, जो रियलिटी है, वो उसको प्रमोट करते हैं। नाम को, नाम को वहां पे कुछ नहीं, ये नाम पर बस ये नाम, ये शेर वगैरह नहीं, ये हमारे मुल्क में हो रहा है पाकिस्तान के अंदर यहां पर। अच्छा, इंटरनेशनल डेट लाइन IDL क्रॉसेस 180 डिग्री ऑफ लॉन्जिट्यूड, बैरिंग स्ट्रेट है विच कनेक्ट्स आर्कटिक ओशन विद द पैसिफिक ओशन एंड इट सेपरेट्स एशिया फ्रॉम नॉर्थ अमेरिका, और वहां पैसिफिक ओशन है वहां से क्रॉस करता है IDL
कहां से डेट होता है चेंज, तो ये है 180 डिग्री ऑफ लॉन्जिट्यूड। हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये ईस्टर्न अफ्रीका के चार कंट्रीज हैं, जो ईस्टर्न अफ्रीका है वहां पे चार कंट्रीज हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका इसको कहा जाता है। एक सोमालिया है, इथोपिया, जबूती, इरिट्रिया। सोमालिया, जबूती दो मुस्लिम कंट्रीज हैं, ओआईसी के मेंबर्स भी हैं, और ये चारों को मिलाकर कहते हैं द हॉर्न ऑफ अफ्रीका, और लग भी रहा है कोई हॉर्न की तरह, ठीक है। कॉलर रेवोल्यूशन, ये एक्चुअली क्या है, ये एक पॉलिटिकल साइंस में आजकल बहुत वर्ड यूज होता है करंट अफेयर्स के अंदर भी, के कॉलर्ड या कॉलर रेवोल्यूशन, यानी कि एंटी रिजीम प्रोटेस्ट, गवर्नमेंट को टॉपल करने के लिए तो चेंज इन गवर्नमेंट, ठीक है। 2004-5 के बाद ये एक्चुअली जो योगोस्लाविया टूट गया 1990s में, उसके बाद कुछ रिजीम चेंज हुए हैं, तो वहां पर जो है हम यूज करते हैं वर्ल्ड कॉलर रेवोल्यूशन। जो यूक्रेन में 2014 में इंकलाब आया और विक्टर यानुकोविच को टॉपल किया गया जो प्रो रशियन था, तो रूस ने कहा यह है कॉलर रिवॉल्यूशन इनकलाब। मैडन रिवॉल्यूशन, ये जब 2014 में यूक्रेन में आया था इनकलाब, तो उसका नाम है आल्सो कॉल्ड रिवॉल्यूशन ऑफ डिग्निटी और मैडन रिवॉल्यूशन। ये केव का स्क्वायर बड़ा मशहूर मैडन, देयरफॉर इट इज कॉल्ड मैडन रिवॉल्यूशन। अरब स्प्रिंग 2010 के आखिर में, दिसंबर में, और 2011 के शुरू में, जो अरब कंट्रीज के अंदर गवर्नमेंट्स चेंज हुए थे, इनकलाब आए थे, शुरुआत ट्यूनिसिया से, स्मॉल कंट्री है इन नॉर्थ अफ्रीका, ट्यूनिसिया में चेंज हुआ, जो है वहां था जिन लाब्दीन, उसको हटाया गया, फिर मिस्र के अंदर मोहम्मद मुर्सी को टॉपल किया गया, फिर यमन के अंदर अली अब्दुल्ला साले को टॉपल किया गया, इस तरह का लिबिया में वो तो वहां पर किया था इंटरवेंशन अमेरिका ने खुद अगेंस्ट कजाफी, बहरहाल अरब स्प्रिंग कहते हैं इसको। एनपीटी नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी साइन हुआ 1968 में, इंप्लीमेंट हुआ 1970 में, कि किस तरह रोका जाए जो प्रोलिफरेशन है, जो फैलाव है, जो स्प्रेड है एटॉमिक वेपन का, उसको किस तरह रोका जाए, और इसको जो है ना आज तक चार कंट्रीज ने बिल्कुल साइन नहीं किया, एक पाकिस्तान, दूसरा इंडिया, तीसरा इसराइल और फोर्थ साउथ सूडान, इन चार कंट्रीज ने कभी भी साइन नहीं किया एनपीटी को। सीओपी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 1 वाज हेल्ड इन 1995, मुझे भी आप बताएं जो अभी अभी हुआ था 2022 में दिसंबर महीने के अंदर, सीओपी कौन था वो, मतलब उसका नंबर क्या था, कौन सा था, शर्मल शेख में हुआ था मिस्र इजिप्ट के अंदर, नंबर बताइएगा। तो सीओपी पहला हुआ था 1995 में बर्लिन के अंदर, जर्मनी के अंदर, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, एक बड़ा मीटिंग होता है यूएन की तरफ से टू काउंटर ग्लोबल वार्मिंग आई मीन क्लाइमेट चेंज। स्ट्रेट ऑफ मजीलन, ये कनेक्ट करता है एटलांटिक को पैसिफिक के साथ, जो बिल्कुल साउथ अमेरिका है उसका साउदर्न पार्ट, चिली और अर्जेंटीना वहां है, ठीक है। स्ट्रेट ऑफ मजीलियन, स्ट्रेट ऑफ डोवर, इट कनेक्ट्स नॉर्थ सी विथ इंग्लिश चैनल, इट सेपरेट्स द यूके फ्रॉम द मेनलैंड ऑफ यूरोप, यूके इंग्लैंड है फ्रॉम यूके साइड, यहां पर फ्रांस यूरोपियन साइड में। डेविस स्ट्रेट, यह है एटलांटिक ओशन जहां पर ग्रीनलैंड है और कनाडा है, ग्रीनलैंड और एक आइलैंड है कनाडा का, दैट्स कॉल्ड बैफन आइलैंड, बैफन आइलैंड को अलग करता है जो कि पार्ट है कनाडा का बैफन आइलैंड उसके, और जो ग्रीनलैंड है कंट्रोल्ड बाय डेनमार्क, और ग्रीनलैंड का सबसे बड़ा जजीरा भी कहलाता है, तो वहां पर है डेविस स्ट्रेट, और यहां पर सी है एक लब्राडर, इट कनेक्ट्स लब्राडर सी विथ बे ऑफ बैफिन। बे ऑफ बिस्के एटलांटिक ओशन का हिस्सा है स्पेन और फ्रांस के वेस्टर्न साइड में। गल्फ ऑफ मनार, गल्फ ऑफ मनार जो पाक स्ट्रेट है बिटवीन दैट सेपरेट्स
श्रीलंका फ्रॉम इंडिया पाक स्ट्रेट, और वो करता है कनेक्ट, पाक स्ट्रेट कनेक्ट्स गल्फ ऑफ मन्नार एंड बे ऑफ बंगाल। जो पाक स्ट्रेट है उसके साउथ में गल्फ ऑफ मन्नार है, उसके नॉर्थ में बे ऑफ बंगाल है। बुडापेस्ट मेमोरेंडम ऑफ 1994, यहां क्या हुआ था, एनपीटी साइन किया था यूक्रेन, बेलारूस और कजाकिस्तान ने, और यहां जो तमाम एटॉमिक वेपन्स थे सोवियत यूनियन के विद यूक्रेन, वो वापस दिए थे रशिया को यूक्रेन ने, बिकॉज ऑफ बुडापेस्ट मेमोरेंडम। और अभी यूक्रेन पछता रहा है कि मैंने बहुत बड़ी गलती की थी, मुझे नहीं करना चाहिए था ऐसा। ताशकंद ट्रीटी हुआ था साइन 1966 में आफ्टर 65 इंडो पाकिस्तान वार, और इसको किया था, बड़ा रोल प्ले किया था यहां पर सोवियत यूनियन ने, बिकॉज एट दैट टाइम अजबकिस्तान वॉज द पार्ट ऑफ सोवियत यूनियन। और मेरे ख्याल में 10 जनवरी का वो दिन है, हाँ 10 जनवरी 66, और ठीक सेकंड डे को, दूसरे दिन को डेथ हुआ था इंडियन प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री का वहां पर। और आज तक किसी को नहीं पता कि व्हाट हैपेंड इन द ताशकंद डिक्लेरेशन और ताशकंद ट्रीटी, किसी को कोई पता नहीं आजकल भी यहां पर। बहरहाल ये कुछ सवाल हैं अबाउट जीके, जो आपको तमाम वन पेपर एमसीक्यूज जो टेस्ट होते हैं वहां पर आपको ये सपोर्ट कर सकते हैं। जहां भी हैं खुश रहें, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।